नमस्कार, सौरभ कल्याण के साथ स्वागत है आपका सी न्यूज़ नेटवर्क में। तो जम्मू कश्मीर पुलिस को एक बार फिर से जो है बड़ी कामयाबी हाथ लगी है। 175 कफ सिरप्स की बोतल और साथ ही साथ 51,500 रुपये की फ़ेक करेंसी जो है बरामद हुई है। ज़्यादा जानकारी के लिए मेरे साथ हैं रफ़ीक साहब। सर, सबसे पहले तो यही जानना चाहूँगा कि कहाँ से बरामद हुई और कितना क्या था। थैंक यू सर। ये कल हमारे इंचार्ज पुलिस पोस्ट ग्रेटर कैलाश बिक्की थापा, उन्होंने एक नाका लगाया था ग्रेटर कैलाश में ही। तो नाके के दौरान एक मोटरसाइकिल पे चेक किया तो उसमें राकेश कुमार था और चेक करने पर उसे 175 जो कोरेक्स की बोतल्स रिकवर हुई। तो उस पर गंग्याल पुलिस स्टेशन में एफआईआर दी गई और उसी तरह एक नाका कुजवानी में एसएचओ अनायत अली पुलिस स्टेशन गंग्याल जो है उन्होंने नाका लगाया था। तो नाके के दौरान रमेश कुमार है, वो जो आरसपुरा का रहने वाला है, उनको रोक के चेक किया गया। तो चेक करने पर उनसे 51,500 रुपया जो फेक करेंसी के नोट पाए गए। उसमें भी एफआईआर इन लाज हुई पुलिस स्टेशन गंग्याल में। तो जो अपना ड्रग्स वाला है वो ऑलरेडी उसका पहले भी केस जो है ड्रग्स के रजिस्टर हुआ है और वो जेल में था। हार्डली अभी 3-4 महीने उसको बाहर आए हुए हैं। और जो फेक करेंसी वाला है वो नोटोरियस रैकेट चलाता है। इससे प्रायर उसके 5 केस रजिस्टर हो चुके हैं, जैसे पुलिस स्टेशन आरसपुरा, मीरा साहब, अरनिया, बचना में केस रजिस्टर है। वो 6ठा केस जहाँ पे रजिस्टर हुआ है उसका। तो उसमें जो ड्रग्स जो है वो इन्वेस्टिगेशन अभी हमारी चल रही है कि जहाँ किस किस की कनेक्टिविटी उसमें है। और वो दिल्ली से बोल रहा है ला रहे हैं, दिल्ली में कौन है जो होलसेल में जहाँ भेज रहे हैं, वो भी इन्वेस्टिगेशन चल रही है। और जो फेक करेंसी है इसमें हम देख रहे हैं कि ये खुद प्रिंट कर रहा है, जहाँ के इसके साथ और लोग जुड़े हुए हैं, जहाँ और गैंग है, जहाँ कौन कौन से लोग इन्वॉल्व हैं, तो वो अभी हमारे इन्वेस्टिगेशन में चल रहा है। ये जो जिनसे बरामद की गई फेक करेंसी कहाँ के लोग हैं? ये जो जिसे बरामदगी है जी आरसपुरा का रहने वाला है, रमेश कुमार नाम है इसका, जी आरसपुरा का रहने वाला है। और जो ड्रग्स कोरेक्स जिसे रिकवर की है वो फलां वाला का है और उसका नाम राकेश कुमार है। तो सर, कहीं ना कहीं ये जो कोरेक्स की 175 बोतल्स थी एज ए ड्रग्स, ये भी यूज़ की जानी थी। तो क्या लगता है, मतलब बाहर से ये सब सप्लाई हो रहा है यहाँ पे जम्मू में, मतलब ड्रग्स को और बढ़ावा देने के लिए? ये जैसे हमने अभी हाल ही में एक 450 ग्राम हेरोइन भी पकड़ी है पुलिस स्टेशन गांधीनगर में। तो उसमें इन्वेस्टिगेशन चल रही है। वो श्रीनगर रूड़ी सेक्टर की साइड से आई है। उसके बाद कुछ ऑर्नामेंट्स थीव्स वगैरह पकड़े हैं वो, अब जैसे ये पकड़े हैं दिल्ली। तो यहाँ जो केस हम पकड़ रहे हैं उसमें जो इन्वेस्टिगेशन चल रही है उसमें यही चल रहा है, कुछ श्रीनगर की ओर से आ रही है और कुछ दिल्ली की और पंजाब से ये ड्रग्स वगैरह कोरेक्स वगैरह ये आ रही है। तो उसमें इनका मेन यही है कि यहाँ पे जो हमारे यूथ हैं, हमारे स्टूडेंट्स बच्चे हैं, उनको एडिक्ट करने की कोशिश की जा रही है और कर भी रहे हैं, जो कि एक नेशन का सरमाया है। और उसके लिए हमें जो सीनियर हमारे पुलिस ऑफिसर साहिबान हैं वक्तन फ़क्तन हमारी मीटिंग लेती हैं और हर क्राइम को रोकने के लिए या हर क्राइम पे वर्क करने के लिए तो हमें डायरेक्शन होती है। पर्टिकुलर ड्रग्स के लिए है कि ड्रग्स जो है इस पर सख्ती से काम किया जाए और जो नहीं इसमें इस हरकत से जहाँ ड्रग्स बेचने जहाँ सप्लायर में नहीं बाज आते हैं उनका डोज़र बना के पीएसए भी लगाया जाए, ताकि हमारा जो नेशन है, यूथ जो नेशन का सरमाया है, वो फ्री हों और अच्छे से अपना स्टडी या स्पोर्ट्स में किसी भी वो अपना हिस्सा ले पाएँ उसमें। तो उससे ये हमारी रिक्वेस्ट है कि जो अपने हमारे जम्मू के जो बच्चों के पेरेंट्स हैं, सिविल सोसाइटीज़ हैं, बाकी लोग हैं, तो जहाँ भी इस किस्म की इन्फॉर्मेशन होती है, जहाँ कोई खबर उनको मिलती है, तो फौरी वो पुलिस के साथ ताउन करें। पुलिस तो अपना हार्ड वर्क कर रही है इस पर, तो मगर उनको मिलने से जो चीज़ जो है वो नष्ट नबूद हो सकती है, ख़त्म हो सकती है बिल्कुल। तो पब्लिक से मैं ये ताउन चाहूँगा इस चीज़ पे खुल के आगे आके इसमें ताउन करें, ताकि हमारा जो एक नेशन के बच्चे सरमाया है वो सेफ़ रहें और अच्छे से अपने फ्रीली घूमें और पढ़ाई करें और अच्छा अपना एक रुतबा हासिल करें। चलिए, धन्यवाद जुड़ने के लिए। तो फिलहाल जो है बहुत
तो बहुत बड़ी कामयाबी है जो जम्मू कश्मीर पुलिस को मिली है। आज से कुछ ही दिन पहले एक और ऐसा केस सामने आया था जहां पर 450 ग्राम हीरोइन जो है बरामद की गई थी, और आज एक बार फिर से जो है 175 कोरेक्स की बॉटल जो कहीं ना कहीं एज अ ड्रग्स यूज़ की जानी थी, और साथ ही साथ 51,500 की फेक करेंसी जो है बरामद की गई है। और आगे अगर ये बरामद नहीं की जाती तो कहीं ना कहीं इसका बहुत ही बड़ा मिसयूज़ होता, और जैसे कि यूथ आजकल ड्रग्स की ओर भी कहीं ना कहीं ज़्यादा बढ़ रहा है, ये भी उसी चीज़ में यूज़ हो जानी थी। लेकिन जम्मू कश्मीर पुलिस द्वारा जो है कहीं ना कहीं ये जो मिसयूज़ होने से था वो बचा लिया गया। आप देखते रहिए शी न्यूज़ नेटवर्क, कैमरा जर्नलिस्ट शिव के साथ सौरभ कल्याण, जम्मू।